أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين صدق الله العلي العظيم اللهم صل على محمد وآل محمد कहाँ हर सुबह जिंदा है कहाँ हर शाम जिंदा है कहाँ हर सुबह जिंदा है कहाँ हर शाम शाम जिंदा है जहां में जिस का वारिस है उसी का नाम जिंदा है ये सदका मज़हबे इस्लाम जिंदा है कहाँ हर सुबह जिंदा है कहाँ हर शाम जिंदा है एक मतलब एक शेर मजा ना उल्फते आले मोहम्मद में जो मर जाते हैं लेके हम राह वही ज़ादे सफर जाते हैं सफर लौट के घर जाते हैं उल्फते आले और यहाँ से आजाद में एक मतलब शेर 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 तमाम मरहूमों की सारी सवाल की जिनकी सारी सवाल की मैं सो रही है जिसमें इस मिसरा है कि बड़ी मुश्किल से उठकर सैयद सज्जाद बैठे हैं इस मिसरे पे तज़मीन के साथ मतलब और कुछ मिलाजा है जहां पर नासराने पैरवे
शद्दाद बैठे हैं जहां पर नासरान पैरवे शद्दाद बैठे हैं वहीं बुनियाद रखने दीन की सज्जाद बैठे वहीं बुनियाद रखने दीन की सज्जाद बैठे हैं कि हुकूमत ने जिसे कल शाम में कैदी बनाया था हुकूमत ने जिसे शद्दाद बैठे हैं और इसे भी तस्वीर मिलाजा मैं बड़ी मुश्किल से उठकर सीधे सज्जाद बैठे हैं के सरे दरबार सुनकर सैयदे सज्जाद का खुतबा सरे दरबार सुनकर सैयदे सज्जाद का खुतबा इसी तशवीश में सारे सितम ईजाद बैठे हैं अगर उठे तो अब समझो हुकूमत की तबाही है अगर उठे तो अब समझो हुकूमत की तबाही है बड़ी मुश्किल से उठ कर सैयदे सज्जाद बैठे हैं जहां पर नासराने पैरवे शद्दाद बैठे हैं शेर लाजम है के अजा के परिश पर छोटा बड़ा कोई नहीं होता अजा के परिश पर छोटा बड़ा कोई नहीं होता जहां शागिर्द बैठे हैं वहीं उस्ताद आखिर में एक मतलब और एक शेर मिलाजा हमारे भले ही सारा जमाना रकीब हो जाए मतलब और आखिर शेर शेर भले ही सारा जमाना रकीब हो हो जाए कफन के साथ मुझे कबूर करबला कफन के साथ मुझे कबूर करबला दुआएं मांगो के ऐसा
السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين سيدنا ونبينا وشفيع ذنوبنا وحبيب قلوبنا وطبيب نفوسنا وحادينا ومولانا ومقتدانا وكل غالب علي ابن أبي طالب مولى الكونين جد الحسن والحسين أبي القاسم محمد اللهم صل على محمد وآل محمد وجل فرجهم وعلى الطيبين الطاهرين المعصومين المنتجبين المنتخبين بسم الله الرحمن الرحيم قال الله تعالى في كتابه المبين كل نفس ذائقة الموت صلوات محمد وآل محمد اللهم صل على محمد وعلى آل محمد. عزیزان گرامی، صاحبان ایمان، قرآن مجید کی مشہور و معروف یہ وہ آیت ہے جس آیت کے ترجمے سے عاشقان آل محمد کے بچے بچے واقف ہیں، چونکہ اس آیت پر اتنی گفتگو علماء نے کی ہے، ذاکرین نے کی ہے کہ شاید ہی ہماری قوم کا کوئی بچہ ہو جو اس آیت کے بارے میں نہ جانتا ہو. آج ماہ رمضان المبارک کی پانچویں تاریخ کو ایک مرد مومن عزائے سید الشہداء کا شہدہ، جو یقیناً تعلیم کے میدان میں، علم کے میدان میں بڑی خدمتیں انجام دیتا ہوا گزرا، آج ان کے ایصال ثواب کی اس مجلس کا انعقاد ان کے اہل خانہ کی جانب سے کیا جا رہا ہے. یہ مجلس برائے ایصال ثواب پروفیسر اسد رضا مرحوم ابن اقبال رضا کے ایصال ثواب کے لیے آن لائن منعقد کی جا رہی ہے، تاکہ مومنین اس حالات میں بھی اپنے گھروں پہ بیٹھ کر کے یا اپنے جہاں پر ہیں وہاں بیٹھ کر کے ذکر آل محمد کو سن کر کے عبادتوں میں شامل ہو جائیں. عزیزان گرامی، خالق موت و حیات نے قرآن مجید میں صاف لفظوں میں اعلان کیا، کل نفس ذائقۃ الموت، ہر ذی حیات کو، ہر نفس دار کو موت کا مزہ چکھنا ہے. یعنی اس کا مطلب یہ ہے کہ کوئی ایسا بشر کائنات میں نہیں ہے جو موت سے انکار کر سکے، ہر ایک کو موت آنی ہے، چاہے جب بھی آئے، مگر کوئی یہ نہیں کہہ سکتا کہ ہمیں موت اتنی عمر میں آئے گی، فلاں وقت میں آئے گی، فلاں مقام پر آئے گی. اللہ نے موت کی منزل کو اپنے پاس رکھ کے بتایا کہ دیکھو دنیا لاکھ ترقی کر جائے، مگر اللہ کا جو نظام ہے وہ یہ نظام ہے کہ یقیناً تمہیں موت آئے گی، مگر کوئی موت کا وقت گھنٹہ نہیں بتا سکتا. لہذا تم ہر ممکنہ، ہر وقت، ہر لمحہ اپنے معبود کو یاد کرتے رہو اور اس معبود کے بتائے ہوئے راستے پر زندگی گزارو، تاکہ اگر موت تمہیں آئے تو موت ہلاکت نہ بن کر کے شہادت بن جائے. لہذا آج کے زمانے میں بھی جو حالات ہیں، اس وقت موجودہ دور میں جو حالات ہیں، نہ جانے کب کس کی باری ہو جائے. لہٰذا آپ دیکھ رہے ہیں، حالات کو دیکھ رہے ہیں، ایسے حالات میں بھی اگر ہمارے دل خوف الہی سے معمور نہ ہوئے تو پھر آگے آنے والے زمانے میں ہم کب ہدایت یافتہ ہوں گے، ہم کب ہدایت پائیں گے. آج کے زمانے میں ہمیں غور کرنا چاہیے. اس ماہ صیام اللہ کا جو عظیم مہینہ ہے، جو با برکت مہینہ ہے، جس مہینے کی ایک ایک سانس عبادت ہے، ایک ایک لمحہ عبادت ہے، ہمارا اٹھنا بیٹھنا، سونا اور جاگنا سب عبادت ہے. اللہ نے اس مہینے میں ہمیں قدم رکھنے کا موقع دیا ہے، لہذا
हम आले मोहम्मद के बताए हुए रास्ते पर जिंदगी गुजारें और खुद जिए और दूसरों को जो जीने का हक है वो भी हमें चाहिए कि हम उसे जीने का हक देना चाहिए। आज के ज़माने में अल्लाह का अगर खौफ यकीनन हमारे दिलों में आ जाए तो यकीन माने कि ये दुनिया हमारे लिए जन्नत नज़र आएगी। जन्नत सिर्फ आखिरत का नाम नहीं है, इंसान अगर जन्नत दुनिया में भी देखना चाहता है तो आले मोहम्मद की सीरत पे अमल करता चला जाए, यकीनन ये कायनात उसके लिए जन्नत नज़र आती नज़र आएगी। लिहाजा हमें आले मोहम्मद के उस कानून पर अमल करना चाहिए जो आले मोहम्मद ने बताया। क्यों सरकार सैयद शहदा इमाम हुसैन आली मकाम ने यह हमें और आप ही को इबरत देने के लिए बताया कि देखो ये याद रखना कि जिल्लत की ज़िंदगी से इज्जत की मौत बेहतर है। लिहाजा हर मुमकिन मोमिनीन की जिम्मेदारियां हैं कि कोशिश ये करें कि उन्हें मौत जब आए तो इज्जत वाली मौत आए, जब मौत आए तो बावकार मौत आए, मौत आए तो शहादत वाली मौत आए। ऐसा ना हो कि हम जी रहे हों और मरें तो हलाक हो जाएं, हम जी रहे हों और मरें तो लोगों के निगाहों में जलील और रुस्वा हो जाएं। नहीं, बल्कि सबसे बड़ा कमाल यह है कि मरने के बाद हमें लोग हमें नामों से याद ना करें, हमारे किरदार से याद करें, हमारे रफ्तार से याद करें, हमारे गुफ्तार से याद करें। आज ज़माना आप देख रहे हैं, आले मोहम्मद अलैहिस्सलाम की लाख ज़माने ने दुश्मनियाँ की मगर आप आले मोहम्मद की जो बुराई भी कर रहे थे वो भी जानते थे। आले मोहम्मद अमीन थे, वो भी कहते हैं आले मोहम्मद सादिक थे, वो भी ये मानते हैं कि आले मोहम्मद ने अल्लाह के रास्ते पर चल करके ज़िंदगी गुजारा। तो जब उन्होंने गुजारा तो हम उसी आले मोहम्मद के शहदा, उसी अली और औलाद अली के पैरोकार, फिर औलाद अली के जब पैरोकार हैं तो हमारी जिम्मेदारी यह है कि हम दूसरों पर तोहमतें लगाना बंद करें, हम दूसरों के अयूब को गिनाना बंद करें, हम दूसरों की इज्जतों से खिलवाड़ करना बंद करें। अल्लाह ने यही तो सबसे बड़ा ऐज़ान गिरामी अजीम मंजिल है। खालिक मौत और हयात ने कुछ चीज़ें ऐसी अपने पास रख ली हैं जिसके तुम मुजीद नहीं हो, तुम कुछ भी नहीं कर सकते। इसीलिए अल्लाह ने देखा कि इज्जत और जिल्लत का मालिक कोई बंदा नहीं है, इज्जत और जिल्लत का मालिक कोई सरकार नहीं है, इज्जत और जिल्लत की मालिक कोई वजीर आला नहीं है। अल्लाह इज्जत देने वाला है, अल्लाह जलील बनाने वाला है। ये आपने देखा 1400 साल हो गए लोगों ने चाहा कि आले मोहम्मद के चाहने वालों को जलील और रुस्वा कर दिया जाए, मगर अल्हम्दुलिल्लाह आले मोहम्मद के चाहने वाले न कल जलील हुए थे, न आज जलील हुए हैं, न कयामत तक इंशाअल्लाह जलील। लिहाजा हम जलील ना हो इसके लिए हमको अपनी अमल, अपनी सीरत, अपनी जुबान, अपनी जिंदगी को इस लायक बनाना होगा, तब जा करके हमारी जिंदगी का सही रास्ता तय हो। अजीजान गिरामी, आज के दौर में बड़े नफसा नफसी का आलम, अजीब हालात पैदा हो चुके हैं। कोई इंसान ऐसा नहीं है जो मौत के खौफ से लरज ना रहा हो, मौत के खौफ से कांप ना रहा हो, बल्कि ये कहूँ तो गलत ना होगा कि इस मरतबा मौत का बाजार बिल्कुल गर्म है। जिधर देखो मरने की खबरें आ रही हैं, जिधर देखो इंतकाल पुरमलाल की खबरें आ रही हैं, मगर मौलाए कायनात फातह गदीर अली इब्न अबी तालिब अलैहिस्सलाम ने फरमाया कि जब तुम्हें मौत की खबर मिले तो तुम अपने बारे में भी ठहर के सोचो, गौर करो कि आखिर मरने वाला जो मरा है वो क्या लेके गया और हमें क्या लेके जाना है। हमें अपनी ज़िंदगी को जो गुजारा है, अगर इस लम्हे में हमें भी मौत आ जाए तो हमको क्या करना चाहिए, हमको मौत से पहले हमारी ज़िंदगी में क्या तब्दीली होनी चाहिए, यही फरमुदाद है आले मोहम्मद के। हमारे रात के छठे इमाम इमाम जाफर सादिक अलैहिस्सलाम ने फरमाया कि ऐ शियो, अगर तुम मौत की तमन्ना करते हो तो इसका मतलब है कि सदाकत के रास्ते पे चल रहे, अगर मौत की आरजू करते हो तो इसका मतलब है तुम मेरे जद के बताए हुए रास्ते पे चल रहे हो। खबरदार मौत से फरार अख्तियार न करना, मगर हाँ मौत से फरार वही लोग अख्तियार करते हैं जो इम्तिहान की तैयारियों से बहुत कोसों दूर हुआ करते। आप देखें ज़माने के हालात, कोई स्टूडेंट हो, कोई तालिब इल्म हो और वो इम्तिहान का ऐलान हो चुका हो, तो जो इम्तिहान की तैयारी कर चुका है स्टूडेंट,
वो कभी इम्तहान गाह से भागता हुआ नजर नहीं आता और न ये सोचता है कि मेरा इम्तहान मुलतवी हो जाए, टल जाए, कैंसिल हो जाए, बल्कि वह आमादा रहता है कि जितना जल्द हो हमारा इम्तहान हो जाए। और जिसने तैयारी नहीं किया है, इस एग्जाम हॉल में बैठने के लिए आमादा नहीं हो रहा है, क्यों? सिर्फ वजह यह है कि उसने अपने साल को बर्बाद किया, कोताही किया, और जिसने कोताही नहीं किया वो आमादा है। इसी तरीके से मौत से खौफ रखने वालों के हालात वही वजह है कि हम और आप मौत से इसीलिए डरते हैं क्योंकि हमने अपने नाम आमाल को इस लायक नहीं बनाया है कि अगर दुनिया से गुजर जाएंगे तो हमारे हालात क्या होंगे, हमारी जिंदगी क्या होगी, हम कैसे अल्लाह के सामने हाजिर होंगे। लिहाजा इस माह सयाम में, इस अल्लाह के महीने में हमें जितनी हो सके हम तौबा करें। यह बात अलग है कि मस्जिदों में हम नहीं जा पा रहे, यह बात अलग है कि हम कसीर मजमे के दरमियान इज्तमाईयत से इबादत नहीं कर पा रहे हैं। जो माह सयाम का लुत्फ रहा है, जो माह सयाम में जज्बा रहा है, जो माह सयाम में इबादतों का एक जोश वलवला रहा है, यकीनन उसमें थोड़ी उदासी ज़रूर है, मगर ये उदासी इस बात की अलामत नहीं है कि हम इबादतों से दूर हो जाएंगे। इस उदासी की अलामत ये नहीं है कि हम इबादतों से बिल्कुल कोसों दूर हो जाएंगे, नहीं, बल्कि उससे कहीं ज़्यादा इबादतें करेंगे। इसलिए करेंगे कि यह माह सयाम में हमारा इस्तग़फ़ार काबिल कबूल होता है, तौबा हमारी कबूल होती है, बाबे इस्तजाबत खुला हुआ होता है। आप देखें अल्लाह इस माह सयाम में अपने बंदों पे कितना मेहरबान है, मेरा मालिक कितना, रब्बुल ज़ुलजलाल वल इकराम कितना रहीम व करीम है कि इस माह सयाम में खाने खुदा में सोने वाले रोजेदार के लिए कह रहा है, खबरदार इसे झिड़क के न उठाना, इसे तेज आवाज से न उठाना। बल्कि रवायतों में मिला मुझे पढ़ने के लिए कि इस तरीके से सोए हुए रोजेदार को उठाया करो जैसे माँ अपने आगोश में सोए हुए बच्चे को उठाती है। यानी माँ जब भी अपने किसी बच्चे को आगोश में सोता हुआ उठाती है, वो आहिस्ता से उठाती है, प्यार से उठाती है, डांट के नहीं उठाती, ऐसा ना हो बच्चा खौफजदा हो जाए। अल्लाह इसी तरीके से सोने वाले मोमिनीन के लिए कह रहा है, बुलंद आवाज से न चीखो, ऐसा ना हो इसकी नींद में खलल पड़ जाए। तो जो अल्लाह इतना रहमान व करहीम है सिर्फ एक रोज़ा रख लेने वालों पर, तो जो अल्लाह के कानून पे चल के पूरी जिंदगी गुजार रहा हो, अल्लाह उसके लिए कितना रहमान है, उसके लिए कितना करीम है। लिहाजा आज के जमाने में हमें अपनी जिंदगी को आले मोहम्मद के बताए हुए रास्ते पे चलना चाहिए। जो अज़ाए हुसैन का शायदा होता है और जो हमारे रात के दरमियान से गुजर जाता है, उसकी यादों का ला मुतनाही सिलसिला जारी रहता है। कभी उसके पढ़े हुए नौहे लोग याद करते हैं, कभी उसकी गुफ्तगू याद करते हैं, कभी उसके कारनामे याद करते हैं। लिहाजा मकाम है आले मोहम्मद के चाहने वालों, जो मोमिनीन इस मजाली से अज़ाए सरकार सैयदुश्शहदा को ऑनलाइन देख रहे हैं, उनसे मेरी गुजारिश है कि इस माह सयाम में जो इबादतों का तर्ज है, जो इबादतों का तरीक़ा है, हम इबादत अपने लिए नहीं, अपने माबूद की रज़ा की खातिर करते हैं। जब माबूद की रज़ा की खातिर करते हैं तो माबूद ने हमको खल्क भी इसीलिए किया है कि तुम ऐसे बन के रहो कि तुम्हारा पड़ोसी तुमसे खुश हो जाए, तुम्हारा अजीज तुमसे खुश हो जाए, तुम्हारा रिश्तेदार तुमसे राज़ी हो जाए, तुम्हारे कौम, तुम्हारे समाज के लोग तुम्हारे कारनामे से मुत्तफिक होकर के तुम्हारी मदहसराई और तारीफ करते हुए नजर आए। लिहाजा जाने वाले चले जाते हैं मगर अपने किरदार की खुशबू छोड़ के जाते हैं। ये जब तक खुशबू समाज और माशरे में रहती है तब तक लोग उसका जिक्र करते हैं। इसीलिए आले मोहम्मद ने फरमाया कि समाज में दो तरह के लोग होते हैं, एक वो जिन्हें मर जाने के बाद लोग अच्छे नामों से याद करते हैं, एक वो जिनके मर जाने से के बाद लोग कहते हैं समाज पाक हो गया, माशरा पाक हो गया। अब तुम खुद फैसला करो, अगर अली के चाहने वाले हो तो अपनी खुशबू देना चाहते हो या समाज को तोड़ करके अपनी साजिशें करना चाहते हो। लिहाजा हमारी ज़रूरतें यह हैं कि हम बंदे की खुशनूदी के लिए अमल न करें
हम अल्लाह की खुशनुदी के लिए अमल करें। जब अल्लाह की खुशनुदी के लिए हम अमल करेंगे तो हमें न बंदे से कोई खौफ नहीं होगा, हमें हुकूमतों से कोई खौफ नहीं होगा। हमारे अंदर अगर हुक्म खौफ इलाही आ जाए तो दुनिया की कोई ताकत हमें, हमारी कौम को, समाज को, माशरे को मरगूब नहीं कर सकती, खौफ ज़दा नहीं कर सकती। मगर आज हम मौत के बाजार से डर रहे हैं, खौफ ज़दा हैं, होना भी चाहिए। ये इंसानी आदमियत का फितरी तकाजा है कि मौत से डरता। मौत से डरने का मकसद ये नहीं है कि बिल्कुल उसने तैयारी नहीं की है, बल्कि मौत से डरने का मकसद यह है कि हमारे ख़ानदान, हमारा माशरा, हमारी जिम्मेदारियाँ जो हैं, इस जिम्मेदारियों को कौन निभाएगा। ये यकीन है कि खालिक निगहबान है, मगर खालिक के साथ साथ बंदा भी कुछ अपने समाज व माशरे के लिए सोचता है, गौर फिक्र कर। तो ऐज़ान गिरामी, एक अज़ाए सरकार सैयदुश्शोहदा के चाहने वाले, जो यकीनन मरहूम का एक किरदार रहा है, जिन्होंने अपनी उम्र में कभी नौहों से इस कौम को हिदायत का काम किया, कभी इल्म के मैदान में आकर के, कभी समाजियाती ज़िंदगी के मामले में, कभी कौमी सतह पर उठ करके उन्होंने अपनी ताकत से ज़्यादा बढ़ करके कुर्बानियाँ पेश की। इसी कुर्बानी के वजह से आज उन्हें समाज भी याद कर रहा है, उनका अहले खाना भी याद कर रहे हैं, उन्हें उनका माशरा भी याद कर रहा। लिहाजा मैं अक्सर अपने बयान में एक बात ज़रूर कहा करता हूँ तमाम आलम इस्लाम के लिए कि मेरे अजीज़ों, मेरे दोस्तों, हम पैदा किए गए हैं, पैदा अल्लाह ने खल किया हमको, हम यकीनन इस कायनात में आए तो हमारे ऊपर बड़ी जिम्मेदारियाँ हैं। कभी हुकूक वालदैन का मसला है, कभी हुकूक बिरादरान का मसला है, कभी हुकूक हम बहनों का मामला है, कभी हुकूक ज़ौजा और बेटों का मामला है, कभी हुकूक माशरा का मामला है, कभी समाजियाती ज़िंदगी है। लिहाजा हर हुकूक पर हमारी निगाह होनी चाहिए। जब हर हुकूक पे हमारी निगाह होगी तो मेरा मौला कहता नज़र आएगा, ये अपने लिए नहीं जी रहा था, ये मेरे रास्ते के लिए जी रहा था। सलावात मोहम्मद व आल मोहम्मद, अल्लाहुम्मा सल्ली अला मोहम्मद व आल मोहम्मद। तो इज़्ज़ाने गिरामी, हमारी ज़िंदगी का तर्ज़ अमल यही होना चाहिए कि हम जी रहे हैं आल मोहम्मद के। ये माह सयाम जो अपने दामन में अनगिनत नेमतों को लेकर के आया, और इन नेमतों से हम सब यकीनन सरफराज हो रहे हैं, और जब सरफराज हो रहे हैं तो हमारी सबसे बड़ी जिम्मेदारी यह है कि माह सयाम का जो तकाजा है, जो रमज़ानुल मुबारक का तकाजा है, उस तकाजे को हम पूरा करें। और इस तकाजे को पूरा करते हुए अगर हमें मौत आ जाए तो हम हलाक नहीं, हम शहीद कहलाएं। और यूं भी हम खुश नसीब हैं कि ऐसी कौम में पैदा हुए हैं कि जिस कौम के मरने वाले को हलाक नहीं, शहीद कहा जाता। खुद नबी ने फरमाया, मन मात अला हुब्बे आले मुहम्मदिन मात शहीदा, जो अहले बैत की मोहब्बत ले के जमाने से उठ जाता है वो शहीद कहलाता है। लिहाजा शहादत मरने का नाम नहीं है, जिंदगी का नाम है। शहादत में यकीनन जिंदगी पाई जाती है। आपने देखा भी है कि जब किसी को जिंदगी का मसला आता है तो उसे शहीद कहा जाता है, और शहीद इसलिए कहा जाता क्या उसने वादे की वफा कर दिया। लिहाजा हम आले मोहम्मद के रास्ते पे चल के जो जिंदगी गुजार रहे हैं, आले मोहम्मद के बताए हुए रास्ते पे जिंदगी गुजार करके जो इस कायनात से हम जाएंगे तो हम शहीद नहीं, शहीद कहलाएंगे, हलाक नहीं कहलाएंगे। तो इस माह सयाम में हमारी और आपकी जिम्मेदारियां सबसे बड़ी है कि हम कौम का भी ख्याल रखें, समाज का भी ख्याल रखें, माशरे का भी ख्याल रखें। अभी जो हालात पूरी दुनिया के आपसे छुपे हुए नहीं हैं, हमें चाहिए कि हम तौबा करते रहें, हमें चाहिए कि इस्तग़फ़ार करते रहें। न जाने कब मौत हमारे करीब आ जाए। मौत मोहलत देने का नाम नहीं है, आपको मोहलत नहीं मिलेगी, कभी आज नहीं तो कल पर
इसीलिए मौला ने फरमाया कोई काम कल्पा मत छोड़ो, जब नेक इरादा करना हो तो कोशिश करो, जो कल करना है वो आज ही कर लो, कल की जिंदगी का भरोसा नहीं। अजीजाने गिरामी, फर्जंदाने तौहीद, आशिकाने रसूल, आले मोहम्मद के चाहने वालों, ये गुजारिश सिर्फ इसलिए नहीं की जा रही कि मैं इसे खुश है, बल्कि मैं आपसे गुजारिश और करूंगा, इस मजलिस से सरकार सय्यिदुश्शुहदा इमाम हुसैन के तवस्सुल से कि आप इतने बेदार हो जाओ कि जो हर वक्त अपने इमाम को बुला रहे हैं, हमको इमाम को बुलाना ना पड़े, हमारा इमाम खुद आ जाए। मगर हम इमाम को बुलाते हैं, सुबह शाम बुलाते हैं, मगर जब बुलाते हैं तो बुलाने से पहले क्या हम ये गौर करते हैं कि वाकई अगर वो आ गए तो हम सामना कर लेंगे, वाकई अगर वो आ गए तो हम उनसे मुलाकात करने के लायक हैं? नहीं, अगर नहीं है तो इमाम को बुलाने से पहले अपनी किरदार शनासी करना चाहिए, अपने किरदार में बदलाव पैदा करना चाहिए, अपने किरदार में तब्दीली पैदा करना चाहिए। दुनिया की हवस और लालच के चक्कर में पड़ करके इंसान अपनी आखिरत को ना खराब करे, बल्कि आखिरत को बनाने का काम। अभी के हालात में, इस दौर में फिर भी लोगों के अंदर खौफ इलाही नहीं पाया जाता। जब खौफ इलाही नहीं पाया जाता तो वो लोगों से अदावत करते हैं, हसद करते हैं, बुग्ज रखते हैं, अना रखते हैं। मगर ये बात याद रखिए, जिसके दिलों में मर्ज पाए जाते हैं वो सेहतमंद नहीं होता। लिहाजा सेहतमंद उसी को कहा जाता है जिसके जिस्म में कोई मर्ज ना पाया जाए। हर वो ऐब मर्ज है जिसे इस्लाम पसंद नहीं करता है। इस्लाम जिसे बचने के हुक्म देता है, कुरान जिसे बचने का हुक्म देता है, अगर कुरान के बताए हुए अहकाम के खिलाफ हमारे दिलों में वो बुराइयां पाई जाती हैं तो हमें सच्चा मोमिन कहने का हमें हक नहीं है कि हम अपने को मोमिन कहें, बल्कि हमें उन बुराइयों से निकल करके आले मोहम्मद के बताए हुए रास्ते पे चल करके इस तरीके से चलें कि हम खुद अपने को मोमिन न कहें, जमाना हमें कहता नजर आए। ये वो जा रहा है जो सीरत आले मोहम्मद पे चलता है, ये वो जा रहा है जो अली के तर्ज जिंदगी को अपना के चलता है, यानी अली की जिंदगी को अपना के अगर हम चलेंगे तो यही हमारी जिंदगी की कामयाबी है, यही हमारी जिंदगी की कामरानी। फैजान मोहतरम, आज जरूरत यह है कि हम आले मोहम्मद की सीरतों पर चल जिंदगी गुजार रहे हैं। अभी इस वबा में हालात जो पैदा हो, इंसान जनाजों में जाने से कतरा रहा, क्यों, उसकी वजह क्या है, उसके असबाब क्या, तो उसके असबाब, उसके पस मंजर यह है कि इंसान इन्फेक्शन से डर रहा है, खौफ सदा है। वरना कौन नहीं चाहता कि एक अजादार अजादार की मिट्टी में शामिल, एक कलमागो कलमागो की मिट्टी में शामिल, मैं खौफ और हरास के माहौल में इंसान लरस रहा। उसकी वजह यह है, हालात दिन ब दिन बदतर होते जा रहे हैं। हमें अपनी नमाजों में, अपनी दुआओं में सिर्फ अपने लिए नहीं, अपने लोगों के लिए, अपने अज्जा के लिए, रफ़का के लिए, रिश्तेदारों के लिए, अहले खाना के लिए, और अपने मुल्क और समाज और माशरे के लिए भी हमें दुआ करनी चाहिए। अगर हमारी दुआ से एक इंसान को भी शिफा मिल जाए तो इमाम फरमाते हैं कि गोया तुमने इंसानियत पर बहुत बड़ा एहसान किया। अगर हमारी दुआ से एक को सेहत मिल जाए तो हम इंसानों को, इसीलिए हम कहते हैं कि दुआ बेगर्ज होके मांगा करो, खुद गर्ज होके मत मांगा करो। जब बेगर्ज होके दुआ मांगोगे तो तुम्हारी दुआ बामे औरूज पर पहुंचेगी और अल्लाह इन दुआओं के तुफैल तवस्सुल से खुदा तुम्हें सेहतमंद तंदुरुस्ती अता फरमाए। लिहाजा आज के ज़माने में हम याहद करें और बिल्कुल संजीदगी के साथ अपने घरों में बैठकर सोचें कि आखिर ये क्या वजह है, ऐसे हालात क्यों पैदा हुए, ऐसा ज़माना क्यों आया
तो यकीनन कहीं ना कहीं हमारी और आपकी कोताहियों का नतीजा है जो ये एताब नाजिल हो रहा है। हमें इस एताब से निजात के लिए हमें आले मोहम्मद की दुआओं का सहारा लेना चाहिए। बल्कि मैं इस्माइली सज़ाए हुसैन के ज़रिए से अपने तमाम आज़ादारों से गुजारिश करता हूँ कि जितना हो सके इस माह सयाम में ज़ियारत रोज़े आशूरा के पाबंद बन जाएं और कोशिश करें कि ज़ेर आसमान ज़ियारत रोज़े आशूरा पढ़ें। इसलिए जब हम ज़ियारत रोज़े आशूरा की तिलावत करेंगे तो यकीनन ए परवरदगार और सरकार सैयद शहदा हुसैन के तवस्सुल से हम सबको निजात होगी। यकीनन घरों में इंसान के सुकून आएगा, इस्तराब ख़त्म हो जाएगा। ज़ियारत इमाम हुसैन कोई मामूली ज़ियारत का नाम नहीं है बल्कि दुआ के अजीम असलहे का नाम ज़ियारत रोज़े आशूरा है। लिहाजा रोज़े आशूरा की ज़ियारतों से अपने घरों को मुनव्वर बनाएँ, अपने समाज को मुनव्वर बनाएं, अपने माशरे को मुनव्वर बनाएं और ज़ियारत आशूरा पढ़ करके इतना पढ़ें कि ये वबा जो है यकीनन दुनिया से निस्त नाबूद हो जाए। इसलिए हमारे पास कोई असलहा और नहीं है, या असलहा दुआ है या ज़ियारत इमाम हुसैन अली मकाम। सलावात मोहम्मद व आले मोहम्मद। अज़ीज़ान गिरामी, ये वह हुसैन मज़लूम करबला की सीरत है, किरदार है कि हम जब मर जाते हैं तो हमारी यादों का सिलसिला इसी जिक्र हुसैन की वजह से बाकी। क्यों? इसलिए जब तक जिंदा रहा फजाइलो मसाइब आले मोहम्मद में गिरविदा रहा। आज मरहूम के साले सवाब की मजलिस उनके अहले खाना ने बर्पा किया जो पांच रमजल मुबारक को इसी कायनात से गुजरे थे। एक अरसा हो गया दुनिया से गए हुए मगर उनकी यादों का ला मुतनाही सिलसिला आज भी कौम में बाकी है, आज भी समाज में बाकी है। लिहाजा मैं उनके अहले खाना को ताज़ियत और तसल्लियत के लिए बस इतना कहना चाहता हूँ, वो खुशनसीब था आज़ादार, वो खुशनसीब था मौला का चाहने वाला। जब दुनिया से गया तो तीन दिन का भूखा नहीं था, तीन दिन का प्यासा नहीं था, मगर जब दुनिया से गुजरा तो रफीकों का हुजूम था, चाहने वालों का अजीम मजमा था, रोने वालों की कतारें थीं, सफ़े मातम बिछाने वाले आमादा थे। मगर हाय वो फर्जंदे जहरा, सरकार सैयद शहदा इमाम हुसैन जो 28 रजब को मदीने से चला था। अल्लाह न करे किसी का वतन इस तरीके से छूटे जैसा जहरा के लाल का वतन छूटा। अजीज़ों वो हुसैन जब 28 रजब को मदीने से चलने लगे तो तारीख बताती है हुसैन नाना की कब्र पे आए, नाना खुदा हाफिज़ हुसैन जा रहा। माँ की लहत पे आए, अम्मा खुदा हाफिज़ हुसैन जा रहा। अजीज़ों इंसाफ से बताओ, जब माँ की कब्र से बेटा रुखसत हुआ होगा तो क्या मंजर रहा होगा कब्र जहरा का? मेरा दिल कहता है अजब नहीं कब्र जहरा से आवाज़ आई हो, मेरे लाल हुसैन करबला जा रहे हो। हुसैन ने आवाज़ दी होगी, हाँ माँ तेरा लाल करबला जा रहा। तो अजब नहीं फर्जंद जहरा से खिताब, फर्जंद जहरा ने आवाज़ दी हो, अम्मा तेरा लाल हुसैन तो जा रहा है। मगर अम्मा करबला में जब यको तन्हा होगा तो कौन मदद करेगा? अजीज़ो अजब नहीं जहरा ने आवाज दी हो, मेरे लाल तुझे मालूम नहीं है जब तू इस कायनात में आया था तो तेरे नाना ने तुझे देख करके गिरिया किया था। तो मैंने पूछा था, ए बाबा क्या मेरे लाल हुसैन तुम्हें पसंद नहीं आया, ये शब्बीर और शब्बर पसंद नहीं आए? तजीज़ो नाना ने आवाज दी थी, नहीं फातिमा, मैं उस दिन को देख रहा हूं जब तेरा लाल करबला में तीन रोज़ का भूखा प्यासा शहीद किया जाए। तो मेरे लाल मैंने अपने बाबा से सवाल किया था, बाबा जब मेरा लाल शहीद किया जाएगा तो मैं होंगी? आवाज़ दी नहीं। पूछा, नाना आप होंगे? कहा नहीं। कहा भैया हसन होंगे? कहा नहीं। तो जाने के रामी फिर क्या मंजर था? तो आवाज़ दी नहीं।
तब मेरे बाबा ने आवाज दी थी, बेटा खुदा एक कौम पैदा करेगा, जवान जवान का मातम, ज़ईफ ज़ईफ का मातम करेंगे। ए लाल तू न घबराना, करबला जा रहा है, ठीक है जा, मगर जब कोई वक्त आए तो माँ को याद कर लेना, तेरी माँ करबला में तेरे साथ साथ होगी। ए मेरे लाल हुसैन, करबला में तुम यको तनहा न समझना। ए अजीज़ान गिरामी, यही वजह है, तारीख कहती है कि अजीज़ान गिरामी हुसैन सुबह से लेके असर आशूर तक एक एक लाशें लेके आते रहे। जब लाशें लेके आते थे कहते थे अम्मा फातिमा तेरे ख़ानदान के बच्चों की लाशें हुसैन ला रहा है। अरे कभी अकबर की लाश लाए, कभी औनो मोहम्मद की लाश लाए, कभी कासिम की लाश लाए, कभी हुर्र रियाही की लाश लाए, मगर एक लाश जब लाए आज़ादार हो, तारीख कहती है उस लाश को जब हुसैन ने उठाया तो एक जुमला फरमाया, हे मेरे भैया अब्बास तेरे मरने से हुसैन की कमर टूट गई, ए अब्बास जो आँखें तेरे खौफ से, अरे जागा कर जो तेरे खौफ से यकीनन कांपती थी, आज वो सुकून की नींद लेंगी। अजीज़ान गिरामी हुसैन गरीब ने अपने भाई अब्बास की लाश उठाई, ख़याम हुसैनी तक लेके आए, हिबा जब बढ़ी आगे भतीजी बढ़ी, सकीना को फरिया आवाज़ दिया, हे मेरी बेटी सकीना तेरे अम्मू की लाश लाया हूँ। सकीना ने एक बार अब्बास के आज़ादार जनाजे पर लिपट के आवाज दी, हे अम्मू सकीना शर्मिंदा है, तुझे पानी लाने के लिए भेजा था। हाँ ये जुमला सुनना था, उलमा ने लिखा कि जैसे ही सकीना ने ये फरियाद किया अब्बास का लाशा तड़प गया, कांपने लगा। एक बार हुसैन ने आवाज दिया, सकीना अपने अम्मू से अब कोई शिकवा ना कर, तेरा अम्मू बड़ा शर्मिंदा है, खयाम हुसैनी तक पानी ना पहुंचा सका। हाय असगर प्यासा रह गया, सकीना प्यासी रह गई, सकीना अब्बास के इंतजार में बच्चों को कतारे लगाए हुए थी, एक बार आवाज दे रही थी, ए बच्चों सकीना वादा वापस लेती है। अरे अलमदार आलम तो ना आया, हाय अलमदार आया, हुसैन ने आवाज दी, मेरी लाल सकीना तेरा अम्मो तीन दिन का भूखा प्यासा नहरे फुरात पर शहीद कर दिया गया। इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन, रज़म बिक़ज़ायहिम तस्लीमन लिअम्रे, बार इलाहा मुहम्मद व आल मुहम्मद के सदक़े तुफ़ैल, इस मजालिस अज़ाए हुसैन को कबूल फरमा, मरहूम के दर्जात में बुलंदी अता फरमा, ज़िक्र आल मोहम्मद शहीदान करबला के तवस्सुल, कोरोना वबा से तमाम आलम इंसानियत बिलखसूस तमाम फरजंदान तौहीद आशिकान अली औलाद अली को महफूज फरमा, हमारे सरों पे हमारे बुजुर्गों का नायब इमाम मराज अज़्ज़ाम का साया बरकरार रख। नाज़रीन एक बार सूरह हम्द तीन बार सूरह इख़लास की तिलावत फरमा कर मरहूम प्रोफेसर असद रज़ा साहब इब्ने सैयद इकबाल रज़ा साहब की रूह को ईसाले सवाब फरमा दें।